الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء शान अल्लाह
यलिद कहते हसन कहते वलम यूलद हुसैन फातिमा कहती वलम यकुल लहू कुफुवन अहद जिस घड़ी कहते माँ कहती थी क्या झेले होंगे बहने नहीं है पास किसे खेले होंगे ये रात अंधेरी असगर मेरे कब्र में अकेले होंगे माँ कहती थी क्या शबीर के खेमे में अजब लूट पड़ी है इजाशतुल्ला जन्नत में बड़ी है सैदानियों पे सख्त मुसीबत की घड़ी है कश में है कोई और कोई हैरान खड़ी है कहते थे शकिया कना तुम्हें लगा दो हाँ साहेब मेराज की मसनद को जला दो शबीर के खेमे में आबाद हुई बर्बाद हुई मैं यूं हजरत ज़ैनब ने कहा पेट के सीना बर्बाद हुई मैं आबाद हुई उजड़ा
एक दिन था के इस शहर की कैसी थी शाही पानी को तरसता है मेरा शाह मदीना बर्बाद हुई मैं आबाद हुई ऐ वो पहला उजड़ा बर्बाद हुई मैं एक रोज रदासर से मेरे गे जो गए थे सूरज बिना निकला सर नंगे फिराता है मुझे शे कमीना बर्बाद हुई मैं आबाद हुई मुजरई खल आँखों ने क्या क्या देखा मुजरई तल्ख में इन आँखों ने क्या क्या सिबते पयम बरसना आका देखा मुजरई खल्ख में मैंने देखा शाह को आलूद खून मैंने देखा में शाह को आलूद खून मैंने अब्बास को जालब दरिया देखा मुजरई खल्क में मैंने देखा लियस गर का गला खून में तय मैंने देखा अली असगर का गला खून में तय मैंने जख्मी अली अकबर का कलेजा देखा मुजरई खल्क में एक गठेरी शहदी पुष्ट पे लाए उसमें
एक गठरी शहदी पुष्प पे लाए टुकड़े हुए कासिम का सरापा देखा मुजरे कल्प में बेरदाखल सर को देखा बेरदा के सर को देखा जिसकी मादर का किसी ने न जनादा कहती थी ज़ैनब मुज़्तर के खुदा खैर करे कहती थी ज़ैनब मुज़्तर के खुदा को ख्वाब में उरिया सर जहरा देखा मुजरे जाके ज़ैनब ने मदी कहो सुगरा से जाके ज़ैनब ने मदीने में कहा सुगरा से कहूँ किस मुँह से के परदेश में क्या क्या देखा मुजरे कल्ब में फातिहा لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسول الأمي المكي المدني الهاشمي القرشي المطلبي مولانا و مولى الكونين جد الحسن والحسين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين وبعد يوم الدين اللهم لعن قاتلي فاطمة الزهراء سلام الله عليها اللهم لعن قتلة الحسين وأولاده وأصحابه أجمعين أما بعد فقد
قال الله تعالى في القرآن الحكيم وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ناظرین کرام آج کی یہ مجلس ایک مرد مومن کے ایصال ثواب کے لیے ہے جن کی سوگوار بیٹیوں نے اپنی تسکین قلب کے لیے اور اپنے والد کی ترویح روح کے لیے اس مجلس کو منعقد کروایا ان کی شریک حیات کے لیے یہ بہت صبر آزما منزل ہے اللہ مرحوم کے درجات کو بلند کرے اس ماہ رحمت و مغفرت میں ان کو اپنی رحمتوں اور مغفرت میں پروردگار شامل کرے ان کے درجات بلند ہوں آپ تمام حضرات سے گزارش ہے کہ ایک بار سورہ حمد تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر مرحوم مغفور جناب سید محمد انور نقوی مرحوم ابن سید محمد ناظم حسین صاحب نقوی مرحوم کی روح کو ایصال فرما دیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد اللہم صلی علی مرحوم کی ترویح روح اور اپنے اپنے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے آپ سب مل جل کے محمد و آل محمد پر درود پڑھیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد عزیزان ایمان ظاہر ہے کہ یوں تو شوہر اور بیوی کا رشتہ ایک سببی رشتہ ہے زمین پر جو رشتہ آ کے قائم ہوا ہے یہ وہ رشتہ ہے لیکن اللہ نے اسی رشتے کو شریک حیات بنایا ہے شوہر اپنی بیوی کے لیے بیوی اپنے شوہر کے لیے شریک زندگی کہلاتی ہے شریک حیات کہلاتی ہے اور جو چیز انسان کی حیات سے وابستہ ہو جائے اگر اسی شے کو اس سے دور کر دیا جائے تو حیات بوجھل ہو جاتی ہے لمحات کاٹے نہیں کٹتے زندگی کا سکون چھن جاتا ہے اور حیات کو خوبصورت جو شے بناتی ہے وہ ہے سکون وہ ہے آرامش کسی اور رشتے کو قرآن نے سکون سے تعبیر نہیں کیا لیکن شوہر اور بیوی کے رشتے کو اللہ نے سکون سے تعبیر کیا ہے لِتَسْكُنُ إِلَيْهَا شوہر اپنی بیوی سے سکون حاصل کرتا ہے اور بیوی اپنے شوہر سے سکون حاصل کرتی ہے یعنی اگر شوہر سے اس کی زوجہ چلی دور ہو جائے یا زوجہ سے اس کا شوہر دور ہو جائے تو گویا اس کی زندگی سے اس کا سکون دور ہو گیا اب جب سکون نہ ہو جب آرامش نہ ہو جب اطمینان نہ ہو دل میں خلش ہو
एक खालीपन हो हयात में, तो वो हयात कितनी सख्त होगी, वो हयात कितनी परेशान कुन होगी। अब इस हयात को अगर सुकून देना है तो क्या करें, इस हयात को अगर इत्मीनान चाहिए तो अब वो क्या करे। इसके लिए सिर्फ और एक सिर्फ रास्ता है, और वो रास्ता क्या है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। आगाह हो जाओ कि अल्लाह के जरिए से तुम्हारे अंदर, तुम्हारी हयात में अगर सुकून चाहते हो तो हमने जिक्र परवरदिगार में यह सुकून रखा। यानी अब अगर तुम सुकून चाहते हो, जब सुकून छिन गया हो तो ऐसे माहौल में अगर तुमको सुकून चाहिए तो वो सिर्फ और सिर्फ जिक्र खुदा है, याद खुदा है, परवरदिगार का तस्किरा है, और सिर्फ परवरदिगार का तस्किरा। अब ये तस्किरा किस तरीके से होगा, तो फिर अगर देखा जाए तो अब हदीस बताएगी कि जिक्र अलीन इबादा लअन्नहु जिक्रहु जिक्री व जिक्री जिक्रुल्लाह व जिक्रुल्लाह इबादा। यानी अब अहले बैत का तस्किरा भी परवरदिगार का तस्किरा है। लिहाजा अगर चाहते हो कि तुम्हारी इस नासामानी हयात में, इज़्तिराबी जिंदगी में अगर सुकून फराहम करना है तो अब एक रास्ता यह है कि जिक्र मोहम्मद व आले मोहम्मद करो और तुम्हें सुकून मिल जाएगा। इसी सुकून के जरिए, इसी जिक्र के जरिए से सुकून भी मिलेगा, इसी जिक्र के जरिए से रहमतें भी मिलेंगी, इसी सुकून के जरिए से मगफिरत और निजात का सामान भी मुहैया होगा। हम जितना शुक्र अदा करें कम है कि अल्लाह ने हमें ऐसे मकतब में रखा है कि जहां हमारी हयात के तौर पे अगर हमको आइडियल चाहिए, नमूने अमल चाहिए, तब भी अहले बैत सहारा बनते हैं। खुशियों के माहौल में भी अहले बैत सहारा हैं, गमों के दौर में भी अहले बैत एक बेहतरीन सहारा इंसान के लिए, कि हमको सुकून मिलता है इस तस्करे से। आज हालात ऐसे नहीं हैं कि हम लोगों को इकट्ठा करके जिक्र अहले बैत करके अपने दिलों को सुकून अता करें। तो अब हम इस मीडिया के जरिए से हम घर बैठ के मजलिसें सुन के, जिक्र अहले बैत सुन के अपने दिलों की तस्कीन का सामान भी फराहम कर रहे हैं और तरवीय रूह का भी जरिया फराहम कर रहे हैं। अज़ीज़ान ईमान, आज इस मुख्तसर सी मजलिस जिसके लिए हम और आप इस वक्त अपना वक्त सर्फ कर रहे हैं, इसमें थोड़ी देर हम गुफ्तगू करना चाहते हैं रहम के ऊपर, इसलिए कि यह महीना रहमत का महीना है, यह महीना अल्लाह के करम का महीना। हर इंसान यह चाहता है कि वो मशमूल रहमत परवरदिगार, हर एक की ख्वाहिश यह है कि वो अल्लाह की रहमतों के साए में जिंदगी गुजारे। हम क्या करें कि हमें परवरदिगार की रहमत हासिल हो। और अजीजान ईमान, इतनी गुनाहों के बावजूद, इतनी खताओं के बावजूद अगर हमारे जहन में रहमतों का तसव्वुर है तो वो भी सिर्फ परवरदिगार से है। कोई कायनात में ऐसा बताइए
कि जिसकी नाफरमानी करे और उससे रहम की उम्मीद लगाए। हम अगर अपने घरों में गलतियां करें, खताएं करें, तो हम अपने मां बाप से भी, जिनको अल्लाह ने अपनी रहमत का नमूना बना के भेजा है कायनात में, उनसे भी उम्मीद रहमत उस वक्त नहीं कर पाते। एक खौफ रहता है कि अब डांट पड़ेगी, अब सरजनिश होगी, अब हमको झिड़का जाएगा, नाराजगी का सामना होगा क्योंकि हमने ऐसी गलती कर दी। अब आप सोचें, जहां छोटी छोटी दुनियावी गलतियों के बाद हम अपने मां बाप, जिन्हें रहमत का नमूना बनाया गया है, उनसे भी खौफ खाते हैं, लेकिन वो परवरदिगार कितना रहीम है, वो परवरदिगार कितना करीम है कि इतनी गुनाहों के बावजूद उसी से उम्मीद रहमत भी है, उसी से उम्मीद करम भी है। और ये इसलिए भी है कि खुद उसने कहा है ला तक़नतु मिन रहमतिल्लाह। देखो, हमारी रहमतों से मायूस ना होना, कितनी ही खताओं के बाद अगर निदामत के साथ तुम हमारी बारगाह में आके हमें अरहमुर राहिमीन समझते हुए इस्तग़फार कर लो, हम तुम्हारे सामने अपनी रहमतों का दरवाजा खोल देंगे। यह है परवरदिगार कितना रहीम है। अच्छा, क्या ये रहमत की उम्मीद सिर्फ हमें है? नहीं। जिस वक्त जनाब आदम और हव्वा को जन्नत से निकाला गया है, उस वक्त भी जन्नत से निकाल के जमीन पे भेजा जा रहा है और जनाब आदम आवाज दे रहे हैं, रब्बना ज़लमना अनफुसना, ए मेरे परवरदिगार, हम दोनों ने अपने नफ्सों पे जुल्म किया है। यानी अगर हम जन्नत से निकाले जा रहे हैं तो ये हमारे अपने जुल्म की बुनियाद के ऊपर, ये हमारी अपनी खताओं की बुनियाद के ऊपर। यानी आदम हर आदमी को ये पैगाम दे रहे हैं कि जब कोई तुम्हारे सामने मुसीबत और परेशानियां आए तो इस बात को मद्देनजर रखना कि यह हमारी गलतियों का नतीजा है, वरना उस खुदा को तो रहम चाहे, वो चाहता है रहम करना अपने बंदों से, वो तो अपने बंदों पे करम करना चाहता है। तुम अपनी खताओं की बुनियाद के ऊपर उसके अजाब का, उसके नकमात का, उसकी सख्तियों का सामना करते हो। रब्बना इन्ना ज़लमना अनफुसना, ए मेरे परवरदिगार, हमने अपने नफ्सों के ऊपर जुल्म किया है, और अब क्या, वइन लम तग़फिर लना, और अगर तूने हमको नहीं बख्शा, वतरहमना, और अगर तूने रहमत नहीं की, तो लनकूनन्ना मिनल खासिरीन, तो फिर परवरदिगार बिततहकीक हम उन लोगों में हो जाएंगे कि जो खासिर हैं, जो खुसरान की मंजिलों में हैं। जनाब आदम की यह गुफ्तगू कुरान नज़्म नहीं कर रहा, जिक्र नहीं कर रहा, हमको सलीक़े दुआ सिखा रहा कि बारगाह खुदावंदी में आओ तो उसकी रहमतों का तस्करा करो और अपनी गुनाहों का इकरार करो। यही तो वजह है कि रिवायतों में है कि अगर कोई इंसान अपने परवरदिगार को सजदे की मंजिल में 3 मर्तबा सिर्फ आवाज दे या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, या अरहमर राहिमीन, तो परवरदिगार आवाज देता है, अना अरहमुर राहिमीन कुल ली आज तक, ए मेरे बंदे, मैं हूं अरहमुर राहिमीन,
बता तेरी हाजत क्या है। इंसान जरा गौर तो करे, यह रहमतें परवरदिगार की जो इतनी वसी हैं, हमें दुआओं में सिखाया गया, रब्बिरहम वअफ़ बदनी, ए मेरे परवरदिगार हमारे इस ज़ईफ बदन के ऊपर तू रहम नाजिल फरमा। हमें रहमत परवरदिगार चाहिए ना, कैसे रहमत हासिल करें, उसका रास्ता क्या है, तरीका क्या है रहमत परवरदिगार हासिल करने का। हम अल्लाह की रहमतों को किस तरीके से हासिल करें, कौन बताएगा? वही बता सकते हैं कि जो इस जमीन पे भी अल्लाह की रहमतों का नमूना बन के आए हैं, जिन्हें रहमतुल लिल आलमीन बना के भेजा, या जो रहमतुल लिल आलमीन के पारे जिगर हों, उनसे पूछा जाए, वो बताएंगे क्या है तरीका, हम कैसे रहमतों को हासिल करें। खुद कुरान मजीद की मुख्तलिफ आयतों के जरिए से नबी करीम ने हमें सलीक़े हुसूल रहमत सिखाया। कुरान मजीद एक जगह ऐलान कर रहा है, इन रहमत अल्लाह करीब मिन अल मुहसिनीन, याद रखो जो लोग एहसान करने वाले हैं अल्लाह की रहमत उनसे करीब है। इन रहमत अल्लाह करीब मिन अल मुहसिनीन, एहसान करने वालों से रहमत परवरदिगार करीब है। हमको एहसान करना है ना, बंदों पे एहसान करें, मजहब की कैद नहीं है। अल्लाह के बंदों पे अगर कोई एहसान कर रहा है तो रहमत परवरदिगार उससे करीब होगी। ये महीना नेकियों का महीना है। अमीर कायनात हजरत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की सीरत ने हमको यही तो सिखाया है। हम क्या सिर्फ 18, 19 और 21 माह मुबारक रमजान तक अमीर कायनात के सिलसिले में हम सीना जनी करें, गिरिया करें, रोएं, यही काफी है? या अमीर कायनात की सीरत को अपनाएं, वो अली उसकी बारिज तरीन रोशन तरीन सीरत ये थी कि रातों को उठ के यतीमों की परवरिश करता था, फकरा और मसाकीन के घरों में रोटियां पहुंचाता था। तो अगर अली पूरे कूफे के लिए ये इंतजाम कर रहे हैं तो क्या हमको ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम अपने रिश्तेदारों में देख लें, अपने आस पड़ोस के लोगों में देख लें, अपने महल्ले में देख लें कि कौन अली का चाहने वाला है कि जो भूखा है? हम पूरी बशरियत को ना सही, कम से कम अली के चाहने वालों का तो ख्याल कर सकते हैं। अमीर कायनात के जो पैरोकार हैं हम उनको तो देख लें कि कहीं किसी के घर में ऐसा तो नहीं है कि कोई अली का चाहने वाला भूखा सो रहा हो। अगर हम उनके साथ रहमत करेंगे तो रहमत परवरदिगार हमसे करीब होगी। यह रहमत का एक तरीका है। इसीलिए खुद कुरान मजीद में दूसरी जगह रहमत के सिलसिले में कुरान ऐलान कर रहा है, फसलहू बैना अखवैकुम लअल्लकुम तुरहमून, अगर एक दूसरे भाई में आपस में इख्तलाफ हो गया हो तो उनके दरमियान इस्लाह का काम करो। क्या होगा? तुम अल्लाह की रहमत के साये में करार पाओगे। तुम रहमत परवरदिगार के साये में करार पाओगे।
अगर रहमत परवरदिगार हासिल करनी, तो अगर इंसान दो भाइयों के दरमियान इख्तिलाफ पैदा हो और आपस में इस्लाह करवाने का काम कर रहा है तो रहमत परवरदिगार उसे शामिल हाल उसके शामिल हाल होगी। तो फिर ये बात माननी पड़ेगी कि अगर इस्लाह की बुनियाद पे रहमत परवरदिगार से करीब होता है इंसान, तो अगर दो मोमिन को आपस में लड़वा रहा है तो फिर गजब परवरदिगार का मुंतजर रहे। अगर दो मोमिन दो अपने भाइयों को आपस में इख्तलाफ करवा रहा है, कोई ऐसी बात कर रहा है, नहीं, हमें चाहिए कि हम रहमत परवरदिगार से करीब ए रहमू। पैगंबर इस्लाम ऐलान फरमाते ए रहमू मन फिल आर्ज यरहमुकुम मन फिस समा, तुम लोग उसके ऊपर रहमत करो उसके साथ नेकी रहमदिली बख्शिश के साथ पेश आओ जो जमीन पे है। क्या होगा नतीजा? तुम्हारे ऊपर वो रहमतें नाजिल करेगा जो आसमान पे है। यानी अगर हम ये चाहते हैं कि मशमूल रहमत परवरदिगार हो, तो हमें चाहिए कि हम अल्लाह के बंदों के साथ रहमत से पेश आए, हम अल्लाह के बंदों के साथ रहमत से पेश आए। इमाम सईद सज्जाद अलैहिस्सलाम आवाज देते हैं लैसल अजबो मिम्मन नजा कैफा नजा, ताज्जुब इस बात में नहीं है कि जो निजात पा गया वो कैसे निजात पाया, बल्कि ताज्जुब किस चीज पे है, वो अमल अजबो मिम्मन हलक कैफा हलक मा सेअत रहमतिल्लाह, जो हलाक हुआ वो हलाक कैसे हुआ जबकि परवरदिगार की रहमत इतनी वसी थी। खुद परवरदिगार कह रहा है इन रहमती वसेअत कुल्ला शय, हर शय पे हमारी रहमत साया फिगन है, चाहे वो काफिर हो अल्लाह की रहमत के साये में है, चाहे वो मुशरिक हो अल्लाह की रहमत के साये में है, चाहे वो फिलहाल कायनात में वो रहमत परवरदिगार में है, सांसें अल्लाह की रहमत हैं, सेहत अल्लाह की रहमत है, सुकून अल्लाह की रहमत है, आयाल अल्लाह की रहमत है, ये सब कुछ अल्लाह की रहमत है। ऐसा नहीं है कि ये सब सिर्फ मोमिनीन को मिल रहा है, जो अल्लाह के नाफरमान है उनको भी मिल रहा है। तो क्यों मिल रहा है? इसलिए कि अल्लाह की रहमत सब पे साया फिगन है। इस कायनात में इस रहमत को तुम पहचानते हुए उस परवरदिगार की बारगाह में अगर सरे न्यास खम कर दो तो यहां के बाद वहां भी रहमतें मिलेंगी, लेकिन अगर तुमने यहां इन रहमतों के होते हुए उसे नहीं पहचाना जिसकी बारगाह से तुम्हें ये सारी रहमतें मिल रही थी, तो फिर याद रखना वहां अजाब परवरदिगार में गिरफ्तार होगे। यहां की रहमतें जितना सुकून तुम्हें अता करेंगी, वहां का अजाब उससे कहीं ज्यादा सख्त है। हम रहमत परवरदिगार हासिल करना चाहते हैं, कैसे हासिल करें रहमत परवरदिगार, खुदा की रहमत को हम कैसे हासिल करें? कुरान मजीद कह रहा है वइज़ा क़ुरिअल क़ुरान फ़स्तमिऊ, आगे बढ़ के कहता है लअल्लकुम तुरहमून। नहीं पढ़ सकते कुरान, इल्म नहीं है तुम्हारे पास, तो फिर याद रखो इज़ा क़ुरिअल क़ुरान, जब कुरान पढ़ा जा रहा हो, अगर तुम पढ़ के रहमत परवरदिगार हासिल नहीं कर सकते तो फ़स्तमिऊ उसे सुनो, शायद इस इस्तेमा की बुनियाद पे, सुनने की बुनियाद के ऊपर अल्लाह तुम्हें अपनी रहमतों के साये में शामिल कर ले। खुदा की रहमतें बहुत वसी, और जहां तमाम चीजें अल्लाह की रहमत है ना,
उनमें खुद बेटियां, या अल्लाह की रहमत। आज तीन बेटियां हैं जो अपने बाप के लिए तड़प रही हैं कि बाप का साया उनके सरों से उठ गया। ये रहम दिल बेटियां हैं, इन्हें अल्लाह ने रहमत बना के वालिदैन की आगोश में रखा है। बेटियां बहुत बड़ा सरमाया है, इन्हें अल्लाह ने अपनी रहमत बनाया है, रहमत। और इतना आप जानते हैं कि सवाल नेमत के सिलसिले में होता है, रहमत के सिलसिले में अल्लाह सवाल नहीं करेगा। मगर यह कि उस रहमत को कोई जाया कर दे, अगर बेहतरीन तरबियत की है, और अगर न की होती तो आज ये मजलिस गम, ये मरने वाला, ये इसकी तरबियत ही का नतीजा है। लेकिन ये बेटियां रहमत हैं। कैसी रहमत हैं कि जनाब इब्राहिम दुआ कर रहे हैं, परवरदिगार मुझे बेटी अता कर दे, मुझे बेटी अता कर दे। आने वाला आके कहता है, ऐ खलील खुदा, आपके पास इस्माइल और इसहाक जैसे बेटे हैं जिनसे नबुवत चली है, जिनके पास ओहदे इलाही है, और आप बेटी की तमन्ना कर रहे हैं, आखिर क्या वजह है? जनाब इब्राहिम आवाज देते हैं, तुम्हें नहीं मालूम बेटियां मां बाप के जनाजों की जीनत हुआ करती। जब घरों में बेटियां हों तो रहमत बरसती है, और जब आम बेटियों की बुनियाद के ऊपर मां बाप के लिए आम बेटियां रहमत हों तो वो बेटी कितनी अजीम होगी कि जो रहमतुल लिल आलमीन के लिए रहमत बन के आई हो। कोई इस बेटी का मुकाबला नहीं कर सकता। हम हुसूल रहमत चाहते हैं, यह महीना भी रहमतों का है। परवरदिगार तुझे तेरी रहमतों का वास्ता, तेरे करम का वास्ता। मेरे अल्लाह, जहां जहां भी अहले बैत के चाहने वाले हैं उनको अपनी रहमतों के साये में ले ले, अपनी बरकतें अपना करम उन पर नासिल कर। रहमत इतनी अजीम शय है कि जिसके पास रहमत परवरदिगार आ जाए अल्लाह उसे नबूवत के दर्जे पे फायज कर देता। जनाब मूसा कलीमुल्ला साहिब किताब, उनसे सवाल हो रहा है, ए मूसा तुम्हें पता है कि हमने तुम्हें नबूवत क्यों दी? जनाब मूसा सवाल करते हैं, परवरदिगार तू बता दे कि तूने हमें रहमत ये नबूवत क्यों दी? परवरदिगार आवाज देता है, मूसा इसलिए कि तुम रहम दिल। जनाब मूसा को नबूवत रहमत की बुनियाद पे दी गई है। जनाब मूसा, तारीख ने वाकया लिखा है कि एक दिन अपने जानवरों को लेकर के बाहर चरा रहे थे कि एक जानवर फरार करने लगा, जनाब मूसा उसके पीछे दौड़ते रहे। बहुत दौड़ने के बाद, थकने के बाद, जनाब मूसा ने जब उसको पाया, उस पर कब्जा किया, उसको पकड़ लिया। अभी कोई दूसरा होता तो क्या करता? गुस्सा करता, नाराज होता। जनाब मूसा, तारीख कहती है कि उस बछड़े के ऊपर अपने हाथ फेर के कह रहे हैं कि तूने खुद भी थके, तू खुद भी थका और तूने मुझे भी थकाया।
मोहब्बत दिखा रहे, नवाजिश दिखा रहे। जानवर तक से जो इतनी रहमत दिखा रहा हो, आप सोचिए कि वो इंसानों के लिए कितना रहमदिल होगा। हैबत मूसा का तस्करा हुआ है, रहमत मूसा को हमने नहीं पहचाना। और जब मूसा जैसा कि जिसकी हैबत का तस्करा, रहमत का जिक्र नहीं हुआ, तो फिर वो नबी कितना रहीम रहा होगा कि जिसकी हैबत का जिक्र नहीं है, जिसकी रहमत का तस्करा हो रहा है। वमार सलना का इल्ला रहमत लिला। बस मुझे बहुत ज्यादा वक्त नहीं लेना है, सख्त है मरहला, और वो भी ऐसे माहौल में। बड़ा सुकून मिल जाता है इंसान को जब मजलिस कर ले, चंद आंसू बह जाए, दिलों को तस्कीन मिल जाती है। उस गरीब हुसैन के तस्करे में, उस ये गरीब जहरा के जिक्र में अल्लाह ने ऐसी तासीर रखी है कि रोह हुसैन पे गम तुम्हारा हल्का होगा, रोह हुसैन की गुर्बत पे तुम्हारे गम में सुबकी पैदा करूंगा, रोह हुसैन के बच्चों पे तुम्हारे बच्चों का गम हो तुम्हें तसल्ली अता होगी, तुम्हें सुकून अता होगा। एक बाप दुनिया से चला गया, एक शौहर चला गया, शरीके हयात चला गया, हयात का मजा खत्म हो गया, मगर सच है कि शौहर गया इन हालात में भी, लेकिन जो आ सके उन्होंने आके दिलासा दिया होगा, जो नहीं आ सके उन्होंने फोन करके तसल्ली दी होगी, दिलासा दिया होगा। जरा सोचिए रबाब को करबला में हुसैन की शहादत के बाद किसने तसल्ली दी, किसने सुकून दिलाया, किसने आके तसल्ली के अल्फाज कहे। अरे कौन था जो हुसैन की बेटियों को गले से लगा रहा हो, आज ये बेटियां अपने बाप के गम में आंसू बहा रही हैं। लेकिन इतना तो जरूर हुआ होगा कि चाहने वालों ने गले से लगाया होगा, दिलासा दिया होगा, तसल्ली दी होगी, मगर अल्लाह अल्लाह हाय सकीना क्या करे। अरे करबला में बाप दुनिया से उठा तो कभी कोई तमाचे मार रहा है, कोई आग लगा रहा है, कोई गोशवारे छीन रहा है। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा, खुदा आपको किसी गम में ना रुलाए सिवाय गम अहले बैत के। ए आज़ादारों, ये महीना खत्म होने के बाद ईद का दिन आता है, बच्चों को अपने वालिदैन की याद सबसे ज्यादा ऐसे मौके पे सताती है। मगर मैं इन बेटियों से इतना कहूंगा, आपका बाप दुनिया से उठा, ईद का दिन आएगा, आप तड़पेंगी, आंसू बहाएंगी, गिरिया करेंगी कि बाप दुनिया से चला गया। आज बाप की याद उस दिन बहुत तड़पाएगी, लेकिन जरा ज़ैनबो उम्मे कुलसूम के दिल से भी पूछिए, आपका बाप दुनिया से उठा, आपको बाप का फिराक तड़पाएगा, मगर ये तो याद नहीं आएगा कि आपके बाबा के सर पे जख्म था, आपको ये तो गम नहीं तड़पाएगा कि आपके बाबा की कब्र पोशीदा रखी गई। मगर अल्लाह अल्लाह अली की बेटियां क्या करें, अरे अली की गुर्बत में आंसू बहाने वाली ये बेटियां क्या करें। अरे जब बाप याद आ रहा है उसके साथ साथ ये भी जहन में तस्वीर
पूरे बाबा के सर पे जरबत थी। मेरा बाबा गरीब इस तरीके से दफन किया गया कि उसकी कब्र को पोशीदा रखा गया। जज़ाकुम रब्बुकुम खैरल जज़ा। मैं दो जुमले गुफ्तगु खत्म कर रहा हूँ। हाँ, यतीमी का दाग बहुत सख्त होता है, यतीमी का दाग बड़ा खतरनाक होता है, खास तौर से बेटियों के लिए बहुत सख्त होता है। बेटियां माँ बाप के जनाजे पे तड़प तड़प के गिरिया करती हैं। हाँ, आपको अपने बाबा के गम में रोने को मिला और रोई तो लोगों ने तसल्ली दी, मगर सकीना ऐसी यतीमा कायनात ने न देखी। अरे जहां बाप दुनिया से चला गया, अब जब बेटी रो रही है तो कोई तमाचे मार रहा है, कोई गोशवारे छीन रहा है, कोई अजियतें पहुंचा रहा है। अगर बेटी रोती है तो कोई तसल्ली देने नहीं आता, ऊंट की नंगी पुष्ट पे जकड़ जकड़ के बांधा जाता है। अरे बेटियों से कहा जाता है, जब बाप कफन पहन ले तो कहा जाता है, आओ अपने बाप का आखिरी दीदार कर लो। मगर ये वो यतीमा है जो अपने बाबा के सर को नोके नेजा पे देख रही है, गर्दन से खून जारी है। अरे बाप की भवें कटी हुई है, खून जारी है, अपने बाबा का खून आलूद चेहरा देखती होगी। अरे जिसके सीने पे सोती थी वो सकीना जब इस मंजर को देखती होगी, अजब नहीं तड़प के कहती हो, ए बाबा, अरे तुम्हारे बाद तुम्हारा ये आलम तुम्हारी बेटी को अरे ऊंट की पुष्ट पे जकड़ जकड़ के बांध दिया गया। ए बाबा, कोई सकीना को दिलासा नहीं देता, कोई सकीना का पुरसाने हाल नहीं। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैह राजून। अरदन बिकदाही व तस्लीमन लिअम्रे। बारहला तुझे वास्ता है मुहम्मद व आले मुहम्मद का। परवरदिगार हमारे इस कलील जिक्र को शरफ कबूलियत अता फरमा। ए मेरे अल्लाह, हमारे इस तस्करे का सवाब बारेलाहा मरहूम मग़फ़ूर जनाब सैयद मोहम्मद अनवर साहब नकवी की रूह को ईसाल फरमा। ए मेरे परवरदिगार, इस इस्तराब के आलम में, इस कसम पुरसी के माहौल में, इस वबा के दौर में, इस खौफ के आलम में परवरदिगार बच्चों को सब्र जमील अता फरमा। ए मेरे अल्लाह, उनको इतनी तस्कीन अता फरमा इस ज़िक्र के ज़रिए, ज़िक्र हुसैन के ज़रिए, कि उनके दिलों को राहत मिल सके। मेरे परवरदिगार, तुझे वास्ता है मोहम्मद व आले मोहम्मद का। जहाँ जहाँ भी अहले बैत के चाहने वाले, उनकी जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाजत फरमा। परवरदिगार वली नेमत इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के ज़ुहूर में तअजील फरमा। इंद ज़ुहूर इतनी तौफीक दे के हम अपने इमाम को पहचान सकें। उसी इमाम का वास्ता हमको उनके आवान व अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउद दुआ। आप हजरात से फिर गुजारिश है, एक बार और सूरह हम्द तीन मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमा कर इस मजलिस का सवाब, जिन अफराद ने कुरान खानी की है उस तिलावत का सवाब, और इस मजलिस से कबल जो तिलावत हुई उसका सवाब। मरहूम जनाब सैयद मोहम्मद अनवर नकवी मरहूम इब्ने सैयद मोहम्मद नाजिम हुसैन साहब नकवी मरहूम की रूह को ईसाल फरमाएँ। اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد صل على صلى الله عليك يا ابو عبد الله السلام عليك يا ابو عبد الله السلام عليك يا رسول الله السلام عليك وعلى جدك وابيك السلام عليك وعلى امك واخيك السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء وصرايا كربلاء ورحمه الله وبركاته
السلام علیکہ غریب الغربہ السلام علیکہ مہین الضعفہ والفقرہ السلام علیکہ یشن شموسی آنی سنفس ایو المدفون بیارد توس ایو سلطان بالحسن یا علی بن مصردہ ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکہ صاحب الاسر الزمان علمان علمان السلام علیکہ شریک القرآن یا خلیفت الرحمن یا امام الانس والجان علیکہ وعلا بائکہ صلات السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ اللہ صلی اللہ علیہ محمد وعلا